125 करोड़ देशवासी ये इतिहास की अमर कथा है। उन 125 करोड़ देशवासियों में एक मोदी होगा, उससे ज़्यादा कुछ नहीं हो। ऐसी ही मोदी की पहचान हो, वो 125 करोड़ में खो गया हो। ऐसी पहचान के लिए जो जीता हो और ऐसी ही पहचान के लिए खुद को खपा देता हो, उसे किसका खौफ, भला किसका डर। ये कहने के लिए हिम्मत चाहिए कि देश के प्रधानमंत्री होकर भी 125 करोड़ देशवासियों में खो जाना चाहते हो। कोई अभिमान नहीं, कोई गुमान नहीं। मोदी के हाड़ मांस और कतरे कतरे में उनके डीएनए में एक ही संस्कार है, मानवता का संस्कार। तभी तो देखिए, जब उनके बड़े भाई गाजीपुर के सिद्धपीठ हथिया राम मठ में स्थित बुढ़िया माई मंदिर जाते हैं और वहां के महामंडलेश्वर स्वामी भवानी नंदन यति महाराज उनका परिचय वहां उपस्थित लोगों से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बड़े भाई के रूप में करवाते हैं, तो सोम भाई मोदी खड़े हो जाते हैं, क्षमा याचना करने लगते हैं और कहते हैं कि वो नरेंद्र मोदी के भाई हैं, प्रधानमंत्री के नहीं। मैं प्रधानमंत्री का भाई नहीं। आपको बड़ा आश्चर्य हो जाएगा इतना झूठ क्यों बोल रहे हैं। प्रधानमंत्री के लिए देश की पूरी जनता उनकी भाई है। आप सभी उनके भाई है। मैं भी हूँ नरेंद्र भाई का भाई। और नरेंद्र भाई और प्रधानमंत्री के बीच में एक पारदर्शक स्क्रीन है जो हम देख सकते हैं। वो पीएम मोदी के व्यक्तित्व की एक झलक भी पेश करते हैं, ये कह के कि उनके और प्रधानमंत्री के बीच एक पर्दा है जिसे सिर्फ वो ही देख सकते हैं, दूसरे नहीं। समझने वालों के लिए इतना काफी है कि मोदी जब अपने परिवार से मिलते हैं तो एक प्रधानमंत्री के रूप में नहीं, बल्कि परिवार के सदस्य के रूप में। वो किसी का पक्ष नहीं लेते, किसी को कोई फायदा नहीं पहुंचाते, अपने पद का किसी पर रौब नहीं झाड़ते, शेखी नहीं बघाड़ते। जरूरत पर वो बड़े फैसले लेते हैं, दहाड़ कर दुश्मन को ललकारते हैं, लेकिन भीतर से वही एक सामान्य इंसान है, आपके और हमारे जैसे।